हेलो फ्रेंड्स, रेलवे गुरुजी चैनल पर आपका स्वागत है और मैं हूँ रैत राजपूत। और आज मैं आपके लिए लोको पायलट के कुछ बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन लेके आया हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इन द फ्री एक्सपेंशन प्रोसेस। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जो फ्री एक्सपेंशन प्रोसेस होता है वो हाईली इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है। तो इसमें वर्क डन और हीट ट्रांसफ़र दोनों ही ज़ीरो होते हैं। तो चलिए इसका आंसर सी ठीक होगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। तो अगला क्वेश्चन है आपका, विच ऑफ द फॉलोइंग न्यूटन्स लॉ स्टेट दैट एवरी एक्शन हैज़ एन इक्वल एंड अपोजिट रिएक्शन। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि ये थर्ड लॉ ऑफ मोशन होता है न्यूटन्स लॉ के अकॉर्डिंग। तो इसका आंसर होगा 3। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं चलिए। तो अगला क्वेश्चन है आपका, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज़ लॉ ऑफ परफेक्ट गैस। तो परफेक्ट गैस के लिए आपका कौन सा लॉ जो है वो वर्क करता है। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आपके तो मेनली जो आपके 3 लॉज होते हैं, बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ और गेज लॉ। तो बॉयल्स लॉ आपका होता है पी वी इक्वल टू कॉन्स्टेंट, और चार्ल्स लॉ होता है तुम्हारा वी टी इक्वल्स टू कॉन्स्टेंट, और गेज लॉ होता है आपका वी प्रोपोर्शनल टू टी। तो इसका आंसर होगा आपका डी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है तो आपका, ऑल हीट इंजन यूटिलाइज हाई हीट वैल्यू ऑफ ऑयल, हाई हीट वैल्यू ऑफ ऑयल, लो हीट वैल्यू ऑफ ऑयल, नेट कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ ऑयल और एग्रीगेट कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ ऑयल। जैसे कि हम लोग सभी जानते हैं कि जब हम हीट इंजन की बात करते हैं तो वहाँ पे लो हीट वैल्यू ऑफ ऑयल आता है। अगर हम हाई हीट वैल्यू ऑफ ऑयल की बात करेंगे तो वो हम गैस इंजन टब वगैरह में बात करते हैं। तो इसका आंसर होगा ए। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है आपका, द फ्लो ऑफ अ स्टीम इन नोजल इज सबसोनिक एट। तो देखिए मैंने ये क्वेश्चन देखा और मुझे थोड़ा इसमें डाउट लगा, लेकिन इसने आंसर शायद मेरे हिसाब से दिया है इसमें डाइवर्जेंट पोर्शन। लेकिन हम लोग जानते हैं कि जो स्टीम जो सबसोनिक फ्लो होता है वो आपका उसके कन्वर्जेंट पोर्शन में होता है। तो इसका आंसर सी होना चाहिए। लेकिन अगर हम इसका आंसर देखें तो इसमें दिया है डाइवर्जेंट पोर्शन, जो मुझे लगता है कि गलत है। आप चाहो तो आप इसे क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, व्हाट इज़ द इफ़ेक्ट ऑफ फोर्स अप्लाइड ऑन अ रिजिड बॉडी। तो जब किसी बॉडी पर फोर्स लग रहा है तो उस पर कैसे इफ़ेक्ट डाल सकता है। तो हम लोग सभी जानते हैं, या उसे एक्सेलरेट करेगा, उसमें एक मोशन प्रोड्यूस करेगा, या वो मोशन में हो तो हो सकता है कि उसे स्टॉप कर दे या उसे रोकने की कोशिश करे, या जो उसके मोशन ऑफ डायरेक्शन है उसे चेंजिंग की कोशिश करे। तो इसका आंसर सब होना चाहिए, यानी सभी कर सकता है। ओके, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है आपका, विच वन ऑफ द फॉलोइंग फिजिकल क्वांटिटी इज़ कांस्टेंट इन गेज लॉ। ठीक है, तो गेज लॉ में आपकी कौन सी क्वांटिटी कांस्टेंट रहती है। तो जब हम गेज लॉ की बात करते हैं तो वहाँ पे P प्रोपोर्शनल टू T आता है और वॉल्यूम जो है कांस्टेंट रहता है। तो इसका आंसर होगा बी, दूसरा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन है आपका, स्वीप पैटर्न इज़ यूज्ड इन मोल्डिंग पार्ट हैविंग ट्रायंगुलर शेप, इलिप्टिकल शेप, यूनिफॉर्म सिमेट्रिकल शेप, कॉम्प्लिकेटेड शेप हैविंग इंट्रिकेटेड डिटेल्स। तो इसका अगर आप लोगों ने थोड़ा डिटेल में पढ़ा हुआ ये कास्टिंग वगैरह, तो इसमें जो स्वीप पैटर्न होता है वो आपका यूनिफॉर्मली सिमेट्रिकल शेप्स के लिए यूज़ किया जाता है। तो इसका आंसर होना चाहिए सी। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये, if the temperature of the intake air of IC engine is lower then its efficiency will। अगर इंटेक टेम्परेचर जो है एयर का आईसी इंजन में कम कर दें तो उसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी या घटेगी। जैसे कि अगर हम प्रेशर की बात करते हैं तो अगर हम प्रेशर बढ़ाएंगे तो उसकी एफिशिएंसी बढ़ती है, लेकिन अगर हम टेम्परेचर की बात करते हैं तो वहाँ पर टेम्परेचर घटाने पर उसकी एफिशिएंसी बढ़ती है। तो यानी घटा रहे हैं तो इसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी। तो इसका आंसर होगा ए। चलिए अगला देखते हैं। तो एडियाबैटिक प्रोसेस इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज। तो एडियाबैटिक प्रोसेस को हम और क्या कहते हैं। तो आइसेंट्रोपिक प्रोसेस, आइसेंथाल्पिक प्रोसेस, आइसोचोरिक प्रोसेस या आइसोबैरिक प्रोसेस। तो जैसे कि हम सभी लोग जानते हैं कि एडियाबैटिक को एक और प्रोसेस के नाम से जानते हैं, जैसे बोलते हैं आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। और आइसेंट्रोपिक प्रोसेस इक्वल टू क्या होता है, रिवर्सिबल एडियाबैटिक प्रोसेस। तो इसका आंसर क्या होगा, ए। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the significance of zero poisson ratio? Rigid material, perfect plastic material, both of above, none of the above। तो इसने बोला है कि पॉइजन रेशियो ज़ीरो होने का क्या मतलब है या क्या महत्व है। अगर पॉइजन रेशियो की हम बात करें तो वो आपका होता है लेटरल स्ट्रेन अपॉन लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन।
अगर हम रिजिड मटेरियल की बात करें या प्लास्टिक मटेरियल की बात करें तो दोनों में ही स्ट्रेंस आपके होते हैं। तो इसका मतलब इसका आंसर होना चाहिए नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। चलिए देखते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो अगला क्वेश्चन है आपका, डिटरमाइन COP ऑफ रेफ्रिजरेशन सिस्टम इफ़ इट्स कंडेंसर रिजेक्ट्स हीट एट द रेट ऑफ 100 किलोवाट एंड कंप्रेसर कंज्यूम्स ए पावर ऑफ 50 किलोवाट। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं जो COP ऑफ रेफ्रिजरेशन सिस्टम होता है वो आपका सीधा सीधा होता है रेफ्रिजरेशन इफेक्ट अपॉन वर्क डन। तो अगर हम रेफ्रिजरेशन इफेक्ट या हीट रिजेक्ट की बात करें तो वो है 100 किलोवाट एंड पावर कंज्यूम हुआ है 50 किलोवाट। तो सीधे सीधे अगर हम इसको सॉल्व करें तो उसका आंसर 2 आएगा। तो अगर इसकी बात करें तो इसका सही आंसर होना चाहिए ए। ओके, तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ड्यू टू विच प्रॉपर्टी मटेरियल कैन बी ड्रॉन इनटू वायर, किस प्रॉपर्टी की वजह से हम मटेरियल को वायर में कन्वर्ट करते हैं। तो वो प्रॉपर्टी होती है, कई बार इसमें क्या है, बंदे डक्टिलिटी और प्लास्टिसिटी में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसमें कंफ्यूज होने की बात नहीं है, जहाँ जहाँ डक्टिलिटी वाली बात आती है वहाँ वायर से रिलेटेड ही बात आती है। तो इस प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, डक्टिलिटी बोलते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलो। विच ऑफ द फॉलोइंग टाइप ऑफ शाफ्ट कैन बी कनेक्टेड यूजिंग ओल्डहैम्स कपलिंग। तो ओल्डहैम्स कपलिंग हम किस लिए यूज़ करते हैं, पैरेलल शाफ्ट, म्यूचुअल परपेंडिकुलर शाफ्ट, कोलिनियर शाफ्ट, शाफ्ट रोटेटिंग इन अपोजिट डायरेक्शन। तो जब हम ओल्डहैम्स कपलिंग की बात करते हैं तो वहाँ पे ऐसी शाफ्ट की बात करते हैं जो कि आपकी प्रॉपरली अलाइंड नहीं होती, यानी जो पैरेलल होती हैं। तो यानी इसका हिसाब से अगर आपका ए ऑप्शन जो है एकदम सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कास्ट आयरन प्रोड्यूस्ड बाय एडिंग मैग्नीशियम टू मोल्टन कास्ट आयरन इज, कास्ट आयरन इज प्रोड्यूस्ड बाय एडिंग मैग्नीशियम टू मोल्टन कास्ट आयरन। तो कास्ट आयरन कैसे प्रोड्यूस होता है, ठीक है ना। तो इसका जो अगर हम मैग्नीशियम की बात करते हैं तो कास्ट जो मैग्नीशियम हम मिलाते हैं वो हम मिलाते हैं नोड्यूलर कास्ट आयरन में। अगर आप लोगों ने मटेरियल साइंस वगैरह पढ़ी होगी तो उसमें दिया है, इसका आंसर मेरे पास अवेलेबल नहीं है, पर आप चाहें तो क्रॉस चेक कर सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए, और कृपया आप इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और शेयर भी कीजिए। थैंक यू।